Or if you want to continue the topic from over there, what he was dealing with, I can do that one as well. But without wasting the time, quick. One by one. Any one topic, everybody. Because if you are prepared, then you can raise the question. If you are thinking that, okay, it's all okay, fine. Yes, put your mask on, you also. Ask. Better not take precaution, not, this is not the part of the rule, only precaution you. What was the topic Riya sir was dealing there? First chapter he is dealing. Okay, sit down there. First chapter of history was dealing. So up to here we have also discussed so far in our regular class. So we have seen that first of all. Today I am continuing that one. After that I will be completing and continuing that one. Or let me complete that what I was doing. Quick. Whatever I was doing of that chapter, let me continue and complete. That would be better. Okay, fine. So we were doing with nationalism in keep your book with you. So far we have dealt with Frederick Soros' imagination of nationalism. Then some important things that is expected to be asked in a long answer type category in this chapter, from this chapter. Second thing, as per the change into the basic pattern, you cannot afford even to overlook the boxes. Okay, there are many informations given in the boxes that we normally used to overlook and concentrate on the mainstream of the chapter. But from this time, sometimes a passage will be picked from the chapter also and from the boxes and connected question that is literally easy, a sort of paragraph sort of a question. So you can read out the paragraph and give the answer, but then don't overlook if that question is being asked in a one mark category. Okay? But then going on to the question pattern, we have a plenty of time to discuss. Let me go for the mainstream of the chapter. Second thing what we have seen, the difference between modern state and nation state. This nation state roughly we are going to deal throughout the chapter. Okay. Then the third that we have dealt with is the Napoleonic Code. Which is otherwise also known as Civil Code of 1804. Then we have seen the fragmented Europe. The Europe was totally isolated and fragmented. Fragmented Europe. Especially some of the European countries and nations that have been completely broken and fragmented. And against nationalism. Up against nationalism is a sense of collective belonging that we have dealt with. Sense of collective belonging. And in this sense of collective belonging, any one thing common is needed to be required. Unless we are not discovering that commonness, how can we bring people together? If everybody continue to think differently, it would be literally impossible to bring everybody or majority of the people under one umbrella. So you see, fragmentation is against unison, unity. If the Europe was fragmented, then it was very difficult or almost impossible to promote nationalism in Europe. Okay? So
And second, the task that after that what we have seen, the task of the Europe, okay, that a new middle class emerged, that was a blessing in Europe. Because up to here what we have seen is that fragmented Europe, some sort of, in this one, emotional sort of a nationalism created, some emotions were created. In this one, there were the concept of modern, because before that one, there was no concept of democracy, unity, anything. Okay? And what is nation state? United country under democracy. Okay? Or even monarchy for the time being. Okay? I'm merging that modern state and nation state concept together. But what is very important is a united country. Okay? And country was not united. I had given you the example of India. India was not united. Jhansi was there, which was considered as a country. Mera desh, meri desh, meri mitti. Jhansi uske liye ladne marne ke liye taiyar hai. But then I am not ready to fight for India. So there was no sort of India. So in the name of nation state, India needed to be created first. Okay, that was the target. After that, democracy and other things will be created. But then who will do that? These are the emotional things. I have cropped some sort of commonness seeds into your mind. Fine. But then I need the leader also who will think and take you along with me. Because you are ready to. You started understanding, okay, sir, ye thoda lagta hai ki ek din desh azad hoga. Kyun? Kyunki hum logon ne ek desh ki azadi ke liye wo Statue of Liberty laga ke rakh diya. Ye liberty kya hota hai humko nahi pata. लेकिन दिमाग में डाल दिए ना कि सर बोल रहे थे को कुछ बोले कुछ अटक गया तुम जो जो समझे तो समझे कुछ ऐसा वर्ड हम बोल दिए कि सर अटक गया दिमाग में चलो देखते हैं फिर पूछे इधर उधर इंक्वायरी शुरू हुआ दैट इंक्वायरी इज इम्पॉर्टेंट ओके तो इन लोगों ने इस बीच में कुछ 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 स्टेप्स सॉरी एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू था यहाँ पे जो हम लोगों ने डील किया स्टेप्स टेकन बाय दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑल्सो स्टेप्स टेकन बाय French revolutionaries to promote nationalism. ये भी एक बहुत important concept हो गया। तो इन लोगों ने बहुत सारे steps लिए। तुम्हारे दिमाग में ये fatherland, La Patrie, Les Etiennes, States General का नाम change करके National Assembly एक common flag बनाया गया जो tricolor। देखो अभी एक flag ये सब होता है ना आज भी देखो हम लोग देश का झंडा झंडा उठाए मीन्स अंडर दैट फ्लैग वी आर ऑल टुगेदर अंडर दैट नेशनल एंथम इन द नेशनल एंथम वी आर ऑल टुगेदर ओके द मोमेंट द ट्यून ऑफ द नेशनल एंथम इज प्लेड वी ऑल स्टैंड अप एंड देन वी आर पेइंग अवर वी वर्ड इज बीन रिपीटेडली एंड दैट वी इज कलेक्टिव बिलोंगिंग आफ्टर दैट एक पॉलिटिकल साइड जो हम लोगों ने डिस्कस किया जो सारा तुमको इस पर भी मिल जाएगा जैसा क्लास छूटा ना इसका रिकॉर्डिंग भी है सब वो नहीं होगा तुमको बताना ग्रुप में डाल देंगे उन्होंने यूट्यूब पे डाला होगा अब उसके बाद क्या हुआ कि पॉलिटिकली ठीक है ओके इफ वी आर ऑल डेमोक्रेटिक माइंडेड पीपल एंड थिंकिंग अबाउट डेमोक्रेसी दैट इज फाइन बट इन बिटवीन केम मोनार्की इन द नेम ऑफ मोनार्की हु वाज दिस पर्सन ही वाज अ मिलिट्री डिक्टेटर अब जब मिलिट्री डिक्टेटर हो गया तो मेरा तो स्ट्रीम ही चेंज हो गया सर Whatever the efforts that way have been done by some of the pro-democratic rulers, leaders, जिसको आपने क्रांतिकारी बोला revolutionaries बोला ना आपने इनको भारत के कुछ क्रांतिकारियों का नाम बताओ सर भगत सिंह देशभक्त थे यस सर जिसको तुम क्रांतिकारी बोल रहे हो उसी को देशभक्त बोल रहे हो patriotic person बोल रहे हो अब ये क्रांतिकारी जो क्रांति किसके क्रांति इज रिवॉल्यूशन ओके दे They fought for some change. And what was that some change? What fighting was there for? What change they were looking for? They were looking for the freedom of the country. This ko liberty keh rahe ho tum log. Theek hai? To ye jo krantikari, mera hum log ka target hai, hum log krantikari hai. Hum log desh mein freedom laayenge. Desh mein freedom ke naam par hum log kisko bhagayenge? Angrejon ko bhagayenge. लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन क्रांतिकारियों का थोड़ा देर के लिए अब काम खत्म हो गया फ्रांस में और आ गया कौन अंग्रेज खुद आ गया नेपोलियन मतलब वो नॉन डेमोक्रेटिक आदमी आ गया जब खुद अंग्रेज के हाथ में गमान आ गया
तो व्हाई द अंग्रेज विल बी टेक और विल बी टेकिंग एनी स्टेप इन ऑर्डर टू थ्रो अवे themselves out of the country. तुम आएगा तब ना हमको भगाएगा. हम ही आ गए, हम ही लोग आ गए सब लोग, तो हमको कौन भगाएगा? फिर तुम लोग भगाएगा. तुम आर यू पीपल आर टूगेदर फॉर डेमोक्रेसी. तो लेकिन लकी क्या हुआ जो हम लोगों ने पढ़ा कि नेपोलियन वॉज ऑफ कोर्स अ मिलिट्री डिक्टेटर बट इन हिज सिविल कोड ऑफ 1804 ही हैड इनकॉर्पोरेटेड और शामिल किया उसने All those revolutionary principles, जिसमें privileges based on birth खत्म किया, serfdom खत्म किया, ये जो feudal system में जो division था first state, second state, third state का ये खत्म किया, तो यही सब तो revolutionaries ने भी किया था, ठीक है? यानी thankfully कि leadership change हो गया, लेकिन principle change नहीं हुआ, इसलिए जो sense of collective belonging थी, वो आगे बढ़ती चली गई, ठीक है? अभी थोड़ी देर के लिए क्लासेस चेंज हो गया, टीचर चेंज हो गए, लेकिन अगर वही टॉपिक कंटिन्यू हो गया तो बस ठीक है, वो चेंज से कोई फर्क नहीं. तो अदरवाइज क्या हुआ? कंप्लीट डिवीजन हो गया, ठीक है? तो यही चीज हुआ कि सब चीज चेंज जरूर हो गया, लेकिन इनके आने के बाद अब क्या हो गया? वही चीज कंटिन्यू रह गया इन द नेम ऑफ सिविल कोड. सो सम सॉर्ट ऑफ नेशनलिज्म कंटिन्यू. ये चीज हम लोगों ने यहां तक पढ़ा. अब ये पार्ट हुआ कि अब शुरू हो रहा है चैप्टर. ये तो हुआ इस सब स्टेप में. अब यूरोप की, अभी तक तो हम लोग फ्रांस की बात कर रहे थे, ठीक है? अब यूरोप की, बिकॉज द चैप्टर इज अबाउट यूरोप. जब हम लोगों ने यूरोप का सेक्शन देखा तो यूरोप पूरा डिवाइडेड था. इन द मिड 18th सेंचुरी यूरोप वॉज प्रीटी फ्रैगमेंटेड. एक हैब्सबर्ग डायनेस्टी था, ठीक है, जिसने अपने ताकत के दम पर सभी को अपने अंडर कर लिया था. हैब्सबर्ग डायनेस्टी वॉज एक्चुअली द डायनेस्टी ऑफ ऑस्ट्रिया हंगरी. अब ऑस्ट्रिया एक अलग यूरोपियन कंट्री है सर, कैपिटल हो गया वियना, और हंगरी एक अलग यूरोपियन कंट्री है सर, कैपिटल हो गया बुडापेस्ट. तो सब कंट्रीज अलग अलग है सर, लेकिन हम अपने ताकत के दम पर हमने उस सारे कंट्री को मिला करके अपना रूल चालू कर लिया. ये ताकत यहीं तक नहीं रखा. मैंने अपने ताकत के दम पर क्रोएशिया को, मैसिडोनिया को, सबको अब करना शुरू किया अपना, ठीक है? सारा नाम सब लिखा हुआ उसमें देखो. तो उसने अपना सारे सबको लिखे ना, ये सारा जो छोटा मोटा ये एक है ना सेक्शन, इसमें मिड 18th सेंचुरी मेकिंग ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप वाला जो सेक्शन है देखो ऊपर, वही वही जो खुला हुआ है तुम्हारा, मेकिंग इन ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप में देखो. हैब्सबर्ग डायनेस्टी जो बेसिकली ऑस्ट्रिया हंगरी का था उस सेक्शन में, उसने अपने ताकत के, अपने पावर के दम पर बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज को अपनी कंट्रोल में कर लिया. अब नेशनलिज्म का क्या बात है सर? पहले तो नेशन स्टेट बनाएंगे, तो कैसे बनाएंगे सर? नेशनलिज्म के फीलिंग को लोडेड होकर के नेशन स्टेट बनाएंगे, लेकिन बनाएंगे कैसे? तो क्या है नेशन स्टेट सर? पहले अपना यूनाइटेड इंडिपेंडेंट कंट्री, यानी पहला टारगेट क्या होगा? यूनाइट करें इसको, हैब्सबर्ग एम्पायर के कंट्रोल से ऑस्ट्रिया को अलग करो, हंगरी को अलग करो. अगर वो ऑस्ट्रिया का था तो लेट एंड सेटिस्फाइड भी था ऑस्ट्रिया, उसको दूसरे जगह नहीं रहना चाहिए था. लेकिन इतना ज़्यादा टूटा हुआ था. अब इन ऑर्डर टू ब्रिंग और डिस्कवर अ सेंस ऑफ, तुम लोग सब लोग एक छत के नीचे अभी बैठे हो क्यों? कुछ तो कॉमन बात होगा, अनकॉमन चीज. 9 का बच्चा आएगा वो क्यों नहीं बैठ रहा यहाँ पर? वे तो स्टूडेंट है इस स्कूल का. आया कॉमननेस नहीं, उसको ले आया यहाँ स्कूल कैंपस तक. क्योंकि वन इज वन कॉमन थिंग इज दैट दे आर ऑल्सो द स्टूडेंट ऑफ भारत भारती, यू आर ऑल्सो द, सो वन कॉमन थिंग इज देयर. दैट इज वाई बोथ ऑफ यू और बोथ ऑफ यू ऑल स्टार्टेड फ्रॉम द डिफरेंट होम्स एंड डिफरेंट लोकेलिटीज. ये देखो डिफरेंट तो है ही तुम लोग, बट देन दोज डिफरेंसेस. अभी तुम लोग आ रहा है बताया करो. दो दिन हम नहीं थे, छुट्टी में थे, इसीलिए भगा देंगे उधर से. टाइम 9 मीन्स टाइम साफ पड़े या वहाँ पिकनिक होगा. और जब टाइम से आओ, टाइम से बैठो, टाइम से एग्जाम दे जाओ, यूज कर लो ना. जब तक आ रहे हो स्कूल को पढ़ाई के नाम पर यूज कर लो, साल भर बाद तो बैठा रहे. ओके, तो अब क्या हो गया कि इतने सारे डिफरेंसेस में एक कॉमन चीज था, तो चलो भाई हम लोग सब अपने अपने घरों से निकले, दैट इज डिफरेंस.
अपने अपने कैटेगरी, बहुत सारा डिफरेंस है, घर अलग है, लोकेलिटी अलग है, पर्पसेस अलग होंगे, एम्बिशंस अलग होगा, लेकिन सभी लोग एक आ रहा है नाइन का सब्जेक्ट पढ़ करके नाइन का एग्जाम देने, एक आ रहा है एग्जाम प्लस क्लास करने, पर्पस भी अलग हो गया, लेकिन आ कहा रहा है सब एक ही जगह पर बिकॉज ऑफ वन दैट कॉमन थिंग. सो वन कॉमन थिंग इज नेसेसरी इन ऑर्डर टू, और दैट इज वाई इन द नेम ऑफ स्टेप्स टेकन बाय फ्रेंच रिवॉल्यूशनरीज इन ऑर्डर टू प्रमोट नेशनलिज्म, वॉट एवर द स्टेप्स दे हैड टेकन, दे हैड क्रिएटेड सम कॉमननेस. एक कॉमन करेंसी, वर्ड लिखा हुआ है देखो कहीं पर, कॉमन करेंसी बनाया गया, एक कॉमन लैंग्वेज बनाया गया, दैट जिसमें हमने चर्चा किया वो कॉमन लैंग्वेज था फ्रेंच, जो फ्रेंच कहाँ खाली बोला जाता था उस समय, फ्रेंच वॉज द लैंग्वेज दैट वॉज ओनली स्पोकन इन पैरिस, बिकेम द नेशनल लैंग्वेज ऑफ फ्रांस. उसको कॉमन लैंग्वेज भाई, सब एक भाषा बोलेंगे समझेंगे, तो कम से कम भाषा के नाम पर तो एक कॉमननेस होना चाहिए. ये कॉमननेस नहीं था इस फ्रैगमेंटेड यूरोप में, वर्ड ही हो गया फ्रैगमेंटेड, मतलब टूटा हुआ कोई एक, लेकिन एक चीज कॉमन था इस टूटा हुआ में भी. समटाइम्स इफ वी सी मेनी थिंग नेगेटिव, एवरी नेगेटिव हैव सम पॉजिटिव्स. पता नहीं, एक बहुत फेमस एग्जांपल, एक ग्लास आधा पानी से भरा हुआ है, लोगों से पूछा गया कि बताओ कि पॉजिटिव आउटलुक, ऑप्टिमिस्ट और पेसिमिस्ट होता है ना, आशावादी निराशावादी, उनसे पूछा गया कि बताओ, दो आदमी से बताओ कि ये इस ग्लास में ये क्या देख करके बता सकते हो, तो किसी ने बताया ग्लास आधा खाली है, किसी ने बताया ग्लास आधा भरा हुआ है, दोनों सही है. जो भरा साइड देखा, वो कहता है ना इंग्लिश में एक प्रोवर्ब है कि टू मैन सीज आउट ऑफ द सेम बार, ये खिड़की का जो छड़ है उसको बार कहते हैं, वन सीज द मड अदर द स्टार, और दोनों सही है. ओके, सो टू पीपल सॉ सीन आउट ऑफ द सेम बार, वन सीज द मड अदर द स्टार. अब कहाँ देखते हैं, नीचे देखा तो कीचड़ दिखाई पड़ा, ऊपर देखा तो, दिस इज हाउ यू लुक एट द थिंग्स. ओके, इन सारे चीजों में एक कॉमननेस क्या था कि तुम ठीक है, वी आर अ पीपल ऑफ ऑस्ट्रेलिया, यू आर अ पीपल ऑफ इंडिया, यू आर अ पीपल ऑफ समवेयर एल्स, सो एज अ पीपल वी कैन नॉट फील कनेक्टेड टू ईच अदर. ओके, सो सम सॉर्ट ऑफ, ठीक है स्टैंडर्ड 10 का ही स्टूडेंट सब लोग आ जाए, अभी दूसरा स्कूल तीसरा स्कूल का, तो वो अपना में तुम्हारे साथ अनकंफर्टेबल फील करेगा एंड वाइस वर्सा, अनलेस दे ऑल सेटल डाउन. ओके, हो गया ना मिक्सचर अलग. लेकिन आफ्टर सम पॉइंट ऑफ टाइम देर इज अ पॉसिबिलिटी, दैट इज व्हाट द पॉसिबिलिटी ऑफ मिक्सिंग अप टुगेदर एंड डेवलपिंग सम सॉर्ट ऑफ अ फ्रेंडशिप. व्हाई? बिकॉज बोथ ऑफ यू हैव अ सेम पर्पस ऑफ अटेंडिंग एग्जामिनेशन एंड गोइंग थ्रू दैट स्टैंडर्ड 10. वन कॉमननेस इज देयर, दैट कॉमननेस वॉज द, एक हम सबका रूलर कौन है, हैब्सबर्ग एम्पायर. ठीक है, भले ही ताकत के दम पर उसने इसको ग्रीस को भी कर लिया, इसको भी कर लिया, उसको भी कर लिया, सारा कल्चर सारा टेरिटरी अलग है, मगर हम सबों का एक रूलर, जो कि हमने इंडिया में बात की थी, हम सबों को किसी को, मैंने मे को किसने टॉर्चर किया भाई, तो मे को मनी लेंडर ने टॉर्चर किया, तुमको तुम्हारे गांव में किसने टॉर्चर किया, तो जमींदार ने किया, उनको ट्राइबल्स को किसने टॉर्चर किया, नेशनलिज्म इंडिया पढ़े ना, नेशनलिज्म इन इंडिया में था ना, वो गुडेम हिल्स वाले को का उनका अलग पर्पस था, असम प्लांटेशन वाले का एक अलग पर्पस था. ठीक है, वो अवध किसान सभा के बारे में पढ़े, वो सब सबका अलग पर्पस था, लेकिन सब तो कौन, तो ये वो हिल में रहने वाला आदमी था गुडेम हिल्स में, असम वाला प्लांटेशन वर्कर में क्या प्रॉब्लम क्या था, कोई बताएगा? नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ लीजिए तुम लोग. What was the main issue of the Assam plantation worker? What was Swaraj meant for the plantation workers of Assam? Yehi question hai. This is very important question for CBC viewpoint. ये सब का preparation, यही सब चीज जब class आओ ना, तो don't let the teacher to give that, चाहे वो हम रहें चाहे कोई anybody. Okay? यही सब पढ़ के आओ, यही सब question पूछो. उनके पास प्रॉब्लम था कि 1859 में एक एक्ट पास किया गया था, उस एक्ट के तहत प्लांटेशन वर्कर्स को प्लांटेशन एरिया में ही कैद कर लिया जाता था. अब वो जो कैद हो गया प्लांटेशन एरिया में, तो उनको उनके लिए स्वराज का मतलब क्या, हमने बताया ना कि लिबर्टी फॉर डिफरेंट पीपल हैव अ डिफरेंट मीनिंग. मैंने तुमको रूम में कैद कर दिया गया, तुमको फ्रीडम का मतलब क्या हुआ, पहले तो रूम से बाहर निकले, जो रूम बाहर में घूम रहे उनके लिए फ्रीडम का मतलब क्या हुआ, जिधर चाहे सर उधर घूमे सर, हम बोल रहे हैं उधर मत जाओ उधर मत जाओ, तो फ्रीडम तो उनका कर्टेल किया मैंने. तो फॉर डिफरेंट पीपल, वन हु इज बीन इनक्लोज विद इन द फोर वॉल्स, फॉर देम द फ्रीडम एंड लिबर्टी मीन्स गेटिंग कमिंग आउट ऑफ इट. तो ये जो डिफरेंट पर्पसेस थे इन लोगों सबके मन में था,
लेकिन इतना जरूर था कि हम सबका कॉमन एनिमी कौन था, सब लोगों का अलग अलग पर्पस के लिए हम लोगों ने 1857 के रिवोल्ट को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिया इंडिपेंडेंस कहते हैं ना, अभी तो इंडिया था ही नहीं सर, तो इंडिया इंडिपेंडेंस का आपने काम कैसे कर दिया। तो लीडर ने यही सब काम किया कि देख रहे हैं पर्पस तो सेम है, रानी झांसी फाउट वाई बिकॉज हर एडॉप्टेड सन वॉज नॉट बीन एक्नॉलेज्ड एंड रिकॉग्नाइज्ड एज द सक्सेसर टू द थ्रोन। वाई डिड मंगल पांडे रेज अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स बिकॉज ही वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद दैट ग्रीस कार्ट्रीज एपिसोड। ओके, बट वन थिंग इज फॉर श्योर, एवरीबडी बहादुर शाह जफर वाई बिकॉज ही वॉज डिथ्रोन्ड एंड नॉट बीन कंसिडर्ड एज द रियल रूलर्स। सो एवरीबडी हैड अ डिफरेंट पर्पस, बट वन थिंग वॉज फॉर श्योर दैट एवरीबडी हैड अ कॉमन एनिमी। Either not recognizing was the Britishers, giving that Greece cartridge was the Britishers. So one common factor brought people together, that bringing people together is collective belonging. One, कि हम सबका दुश्मन है सही, कोई जरूरी नहीं कि पॉजिटिव पर्पस, लेकिन हम लोग का सबका दुश्मन यही है सर, चलो हम लोग मिल करके सर के ये मिल करके चलो सब लोग मिल करके सर के विरुद्ध कंप्लेन करते हैं, सब लोग मिल करके, दैट इज वॉट एक लीडर ने रिकॉग्नाइज किया कि ये सर डिक्टेटरशिप कर रहे हैं, मिल करके इनके खिलाफ कुछ करना, दैट मिलना इज नेसेसरी इन ऑर्डर टू रिप्लेस हिम, इन ऑर्डर टू डिथ्रोन हिम, इन ऑर्डर टू अवार्ड हिम, रिवार्ड हिम, एनीथिंग। ओके, दैट इज नेशनलिज्म। इस चैप्टर, इस दोनों चैप्टर में तुम लोग यही पढ़ रहे हो कि व्हाट फैक्टर्स दैट प्रमोटेड, तो दो चीज पढ़ेंगे ना हम लोग, एक क्या फैक्टर हो गया सर, एक हो गया इमोशनल फैक्टर, नेशनल एंथम बजाए हम लोग सब आ गए, स्टैंडर्ड 10 हम लोग सब एक साथ जुड़ गए, और एक हुआ सर्वाइवल फैक्टर, रिवोल्ट कर रहे हो तुम लोग, क्यों कर रहे हो भाई, कि हमको सरवाइव करना है, तो ये रिवोल्ट वर्ड से भी हम लोग जुड़े कहीं ना कहीं, चलो हम लोग लड़ते हैं खिलाफ किसके, ब्रिटिशर्स के, और चलो हम लोग भारतीय झंडा, भारत माता की जय, तो सब एक साथ जय बोला, ठीक है। तो एक तरफ इमोशनल फैक्टर, दूसरे तरफ रियल सर्वाइवल फैक्टर, तो इसलिए हम लोग दो पैरेलल, उसको एक कहा गया रोमांटिसिज्म, जिसको कल्चरल नेशनलिज्म कहा गया, जो एक और आएगा सेक्शन अभी बाद में, that emotional way of promoting nationalism is, or a practical way of let us come and complain against this sir, let us come together, if anyone is going there you will not be getting the desirable result, but if you all collectively go there then the pressure may be surmounted, so that coming together is necessary, so everybody discovered, those who discovered that one, those leaders। अब ये लीडर कौन है जो नेक्स्ट सेक्शन हम लोग पढ़े, ये न्यू मिडिल क्लास, कि सर वो यूरोप में ऑलमोस्ट फ्रांस से ही एग्जांपल देखो तो फर्स्ट स्टेट, सेकेंड स्टेट एंड थर्ड स्टेट, ये दोनों बहुत रिच था क्लास वाइज, तो क्लेरजी और क्या होता था, नॉबल्स एंड रिच, और ये लोग होता था, दे वर वेरी रिच, और ये लोग बहुत पुअर था, ये पीजेंट्स एंड फार्मर्स, एक बहुत रिच एक बहुत पुअर, बहुत रिच वाले की कोई जरूरत ही नहीं है, तुम सब चीज रईसी से एंजॉय कर रहे हो, तो व्हाई शुड यू बी लुकिंग फॉर चेंज एंड दैट चेंज इज रिवॉल्यूशन। हम लोग को रिवॉल्यूशन चाहिए, हम लोग पढ़ क्या रहे हैं इसमें, रिवॉल्यूशन लाने के लिए सबका आना जरूरी है, एक आदमी चेंज नहीं ला सकता है, ठीक है, अ सिंगल ड्रॉप ऑफकोर्स मेक द ओशन, लेकिन सिंगल ड्रॉप इज नॉट एन ओशन, तो आना तो और सबको पड़ेगा फिर, तो दिस इज, और जब तक हम उसको ओशन जब तक कलेक्टिव नहीं करेंगे, तो वही कलेक्टिव के लिए ये लोग इतना रिच था कि इनको क्यों जरूरत पड़ेगा चेंज करने का, सब चीज तो एंजॉय कर ही रहे, सब चीज तो फेवरेबल है, और ये लोग इतना पुअर था कि दे वेयर लुकिंग लिविंग इन अ हैंड टू माउथ पोजीशन, कमाएंगे तो खाएंगे, खाएंगे तो जिएंगे, तो ये रिवॉल्यूशन और ये चेंज और डेमोक्रेसी, इसी में सुबह से शाम तक तुम बिजी हो कि कैसे कमाए क्या खाए, यू मे नॉट लुक फॉर थिंक फॉर एनीथिंग एल्स। ओके, तो इस पूरे चीजों के लिए एक तीसरा को होना जरूरी है, दे वर वेरी रिच दैट इज अपर क्लास, दे वर वेरी पुअर दैट इज लोअर क्लास, इसमें एक नया क्लास का जन्म हुआ जो नीदर वेरी मच रिच बट नॉट वेरी मच पुअर, एंड थैंकफुली आफ्टर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन इन इंग्लैंड, इंग्लैंड इज अ यूरोपियन कंट्री, सब चीज तो यूरोप में हो रहा है, so after industrial revolution in Europe this new middle class emerges and these people were both educated, क्योंकि इसमें कौन थे भाई, टीचर्स थे, प्रोफेशनल्स थे, अकाउंटेंट्स थे, इनके पास पैसे भी थे, इनको हैंड टू माउथ वाला नहीं कि कल क्या खाएंगे इसकी भी चिंता नहीं थी,
और इनके पास माइंडसेट भी था कि ये इनके पास सोच थी, एजुकेटेड आदमी, अगर एजुकेटेड आदमी यहाँ पे आ रहा है तो हम लोगों ने फ्रेंच रिवॉल्यूशन में भी बात किया था कि एजुकेटेड आदमी आ रहा है तो वो एजुकेशन सोचेगा अगर कि ये लोग सब कोई बैठा हुआ है हमको खड़ा रख दिए सर तो क्यों रखे, ठीक है। परमानंद अंकल आएंगे खड़ा रखने बोले उनको तो वो सोचेंगे नहीं ये बात, लेकिन तुम अगर कोई टीचर आएंगे हम लोग सब बैठे हुए हैं वो आएंगे और सबके लिए चेयर है उनके लिए, हम लोगों ने पढ़ा था ना वहाँ पे कि फर्स्ट स्टेट को बिठाया, सेकेंड स्टेट को बिठाया, थर्ड स्टेट को खड़ा रख दिया तो कैसो बर्दाश्त किया लेकिन फिर वॉकआउट कर गया, क्योंकि वो खड़ा रखने के लिए थर्ड स्टेट वेयर जो लोग वहाँ रिप्रेजेंटेड थे दे वेर बोथ एजुकेटेड एंड ऑलमोस्ट चेंज देयर माइंड थैंकफुली टू थ्रू दैट डिवाइन राइट थ्योरी ऑफ जॉन लोके एंड सोशल कॉन्ट्रैक्ट एंड सेपरेशन ऑफ पावर इन सभी वजहों से। तो दिस न्यू मिडिल क्लास लुकिंग फॉर कि इतना क्लचेस में फर्स्ट स्टेट इतना रही सी, सेकेंड स्टेट इतना, तो हम लोग क्यों नहीं, ये फ्री होना चाहिए कंट्री। अब हम लोग सब लोग यहाँ पर तो हैं ही लोग, अब करना क्या है कि तुम सब लोग मेरे खिलाफ, तुम अपने पर्पज से, तुमको मैंने कल क्लास में घुसने नहीं दिया इससे तुम अपसेट थे, तुम क्लास में घुसे लेकिन तुमको खड़ा रखा इसके लिए तुम अपसेट थे, इसको किसी और वजह से पीटा इसके लिए अपसेट था, पर्पज सबका अलग है लेकिन एक चीज जरूर कॉमन है कि तीनों ग्रुप जो है मेरे से अपसेट था। इस अपसेट का कोई अगर फायदा उठा ले और तुम सबको बराबर ले आए तो इस आदमी को रिमूव किया जा सकता है, दैट रिमूवल इज ब्रिंगिंग फ्रीडम, लिबर्टी लाया जा सकता है, क्योंकि ये आदमी मोनार्की रिप्रेजेंट कर रहा था, स्लेवरी एंड डिक्टेटरशिप को प्रमोट कर रहा था और तुमको इससे फ्री करने के लिए तुमको डायरेक्टली बोले कि इनसे फ्रीडम ले लो तो तुम शायद हो ठीक है सर ये मोनार्की क्या होता है ये डेमोक्रेसी क्या होता है मेरे को नहीं पता, लेकिन हम तुम्हारा इस बात को बोले कि देखो तुमको कल सर लोग बैठने नहीं दे रहे थे बाकी को बिठाए तो चलो ये सर ठीक नहीं है, तुम बोला ठीक बोल रहा है, तो तुमने तो सर का बदला लेने के लिए और अपना बैठने के लिए सर के खिलाफ आया, लेकिन ये जो आदमी तुमको प्रमोट किया ये तो सर को हटाएगा तो क्या लेकर आएगा, डेमोक्रेसी लाएगा, ठीक है। तो हिज पर्पस वॉज टू ब्रिंग इन डेमोक्रेसी बट ही हैड यूज्ड योर रिसेंटमेंट एंड एंगर एंड फ्रस्ट्रेशन, व्हाई, बिकॉज ही वॉन्टेड योर सपोर्ट। ये एक सेक्शन से नहीं होगा, सब सेक्शन चाहिए होगा आपको, तो सबका अलग अलग पर्पस को मैंने असेंबल किया और यही लीडर को हम लोगों ने, जो करने वाला आदमी था उसी को हम लोगों ने रिवॉल्यूशनरी या देशभक्त जो भी कह रहे हो, फ्रीडम फाइटर कह रहे हो ना, तो वो फ्रीडम फाइटर क्या कर रहे हैं, लोग घर से निकले समझेंगे यार ये चंपारण वाले को एक्सप्लॉइट कर रहा है नील के नाम पे, पढ़े ना उसमें चंपारण सत्याग्रह, ये अहमदाबाद वाले को कॉटन टेक्सटाइल के नाम पर मिल वर्कर्स को एक्सप्लॉइट कर रहा है, सबका इमीडिएट दुश्मन तो उसका कौन है, चंपारण वाला का आदमी उसका, यस प्लीज। हाँ Thanks.